हम लोग बाहुबली के उन बम का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो ये 2 डब्बा है, एक स्मॉल एक बिग है। तो पहले हम लोग आपको स्मॉल वाला दिखाते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इसका पीस काफ़ी अच्छा है, 8 रुपीज़ पर पीस है और काफ़ी तेज़ भड़कता है। तो चलिए, और ये है बिग वाला दोस्तों, ये हम 15 रुपये पर पीस। आप लोग देख सकते हैं, ये काफ़ी बड़ा है, बहुत तेज़ भड़कता है। आप देख सकते हैं 10 पीस है, 150 रुपये डब्बा है दोस्तों। ये बहुत तेज़ भड़क जाता है।